थोड़ा साइड साइड में खड़े हो जाओ, सब देख लेंगे। तो इसमें क्या करना, पहले ना जैक पे भी शोल्डर लगाना है, पत्ते में भी। पत्ते और इस पे शोल्डर इसलिए पहले लगाना है कि अगर बाद में शोल्डर लगाओगे ना तो पिन शॉर्ट होने का डर है इसमें, ठीक है। पहले क्या करेंगे, इसको इस तरीके से रख लेना, पिनों पे शोल्डर लगाना हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं, क्योंकि बीच की पिन अगर शॉर्ट होगी तो क्या होगा, यूएसबी कनेक्ट नहीं होगी, तो बीच वाली पिनों को भी सही से रिसोल्ड। अलग अलग, हाँ अलग अलग कर लेना, क्योंकि कई बार क्या होता है साइड वाली पिन तो जोड़ देते हैं, बीच वाली शॉर्ट कर देते हैं, तो उससे क्या होगा, चार्जिंग तो हो सकती है लेकिन फिर यूएसबी कनेक्ट नहीं होगी, ठीक है। इस तरीके से शोल्डर लगा लिया। अब इस पर हमने जैक पे भी शोल्डर लगा रखा है। ठीक है, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको इस तरीके से रख के इसके लॉक बैठाएंगे आयरन से। इस तरीके से रखेंगे, ऐसे रख लेंगे इसको, ठीक है। अब देखो आयरन से लगाने का तरीका क्या है, इसको ना जैक को इस तरीके से रखना है और आयरन ऐसे रख देंगे इसके ऊपर, तो इससे क्या होगा, पत्ता गर्म हो जाएगा और जो बीच में सपोर्ट है वो बैठ जाएगा इसका, ठीक है। ऐसे ऐसे रखना है। ऐसे रखना है इसको। क्या करें, क्या करें, आसान में नहीं आता है, आसान में नहीं आता ना, लेकिन नकल मार देते हैं हमारे साथ। वो वाला कहाँ गया, पहले वाला। रोको, रोकना, पोज कर देना।